नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और लोक कल्याण के लिए चलाए जा रहे इस कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मौसम बदलते ही घर में किसी को भी जुकाम लग जाती है और फिर उस एक व्यक्ति से वो जुकाम सारे घर के लोगों को होकर सबको बहुत परेशान कर देती है। बंद नाक, सिर दर्द और छींकों के कारण नींद और चैन दोनों ही छिन जाते हैं। दूसरों के सामने बार बार बहती नाक साफ करना बहुत ही गंदा लगता है, सो अलग। सोचिए, अगर आपकी बंद नाक तुरंत खुल जाए, जुकाम और उसके साथ होने वाली ये सारी प्रॉब्लम्स भी तुरंत ही ठीक हो जाए और चैन की नींद आ जाए तो कितना मजा आ जाएगा। ये सब इस एक नुस्खे की बदौलत हो जाएगा जो आज मैं आपको बता रहा हूँ। इसके लिए आपको जरूरत होगी तुलसी के पत्ते, काली मिर्च, लौंग, हल्दी पाउडर और शहद की। एक पैन में 1 गिलास पानी ले लीजिए। इसमें 10 तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 लौंग और 1/4 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालकर अच्छी तरह से उबाल लीजिए। फिर इसे छान लीजिए और थोड़ा ठंडा होने दीजिए। जब ये हल्का गर्म रह जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद डालकर अच्छी तरह से मिला लें। जिनको डायबिटीज है वो इसमें शहद नहीं मिलाएं। बस अब आपको इसे किसी भी टाइम एक बार चाय की तरह छोटे छोटे सिप लेते हुए पी लेना है। इसे पीने के आधे घंटे बाद तक और कुछ नहीं खाना पीना है। बहुत छोटे बच्चों को इसके 1-2 घूंट पिलाना ही बहुत है। बड़े बच्चों को इसकी आधा कप से लेकर 1 कप तक की मात्रा पिला सकते हैं। ये इतना तेज काम करने वाला नुस्खा है कि इसका 1 घूंट पीते ही बंद नाक तुरंत खुलने लग जाती है और पूरी डोज अंदर जाते ही जुकाम पूरी तरह ठीक हो जाती है। मैं खुद इसे यूज कर चुका हूँ। अगर आपको महसूस होने लगे कि आपको जुकाम होने वाली है तो जुकाम से बचने के लिए तुरंत इसे बनाकर उसी समय पी लेना चाहिए। लेकिन अगर आपको हाल ही में जुकाम हुआ है या फिर आपकी जुकाम बहुत तेज या पुरानी है तो आप इसे सुबह शाम दिन में 2 बार भी बनाकर पी सकते हैं। इस तरह रोजाना इसे लेने से 3 दिन में ही आपकी तेज से तेज जुकाम भी पूरी तरह ठीक हो जाएगी। बंद नाक वाली जुकाम, नाक बहती रहने वाली जुकाम, नाक में सूखा मलबा जमने वाली जुकाम, छींके आने वाली जुकाम, सर्दी लगकर होने वाली जुकाम, ठंडी चीजें खाने पीने से होने वाली जुकाम, खांसी के साथ होने वाली जुकाम, कमजोर इम्यूनिटी के कारण बार बार होने वाली जुकाम, मौसम बदलने पर होने वाली जुकाम, सिगरेट वगैरह के धुएं के कारण होने वाली जुकाम, ये 10 तरह की जुकाम इस नुस्खे को लेते ही ठीक हो जाती है। दोस्तों, ऐसे ही कारगर और 100% टेस्टेड नुस्खे देखते रहने के लिए यहाँ क्लिक करें।